हेलो एस्पिरेंट्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल एचपी एजुकेशनल हब। तो गाइस, मैं आज आपको बताऊंगा कि जब आप टाइपिंग टेस्ट देने जाते हो तो एचपीएसएससी आपको कैसे वहाँ पे उलझाता है, कैसे वो कैंडिडेट को डिस्टर्ब करता है ड्यूरिंग आपके टाइपिंग टेस्ट में। क्वेश्चन पेपर में क्या ऐसी चीज़ें होती है जो जानबूझकर डाली गई होती हैं कैंडिडेट को उलझाने के लिए। तो गाइज, इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें क्योंकि इसमें आपके रिलेटेड बहुत ही इंफॉर्मेशनल चीज़ें हैं। तो सबसे पहला काम जो आपको उलझाने का रहता है वो होता है स्पेलिंग मिस्टेक। गाइस, जब टाइपिंग टेस्ट शुरू हुआ था तो शायद 20 जुलाई की शिफ्ट थी। उस टाइम क्या हुआ था कि अगर आप डेली क्वेश्चन पेपर प्रैक्टिस कर रहे हो तो एक क्वेश्चन पेपर ऐसा आया था जिसमें कि इंदिरा गांधी की स्पेलिंग को इंडिया गांधी लिख दिया था उन्होंने। ये शायद 20 या 21 जुलाई का पेपर था। उसमें क्या हुआ था, इन्होंने इंदिरा गांधी को इंडिया गांधी लिख दिया था। अब गाइज, ऐसा इन्होंने क्यों किया था? क्योंकि जब हम टाइपिंग करने जाते हैं, अब हमने पढ़ लिया था प्राइम मिनिस्टर इंदिरा गांधी, क्योंकि प्राइम मिनिस्टर इंदिरा गांधी है। और हम जब टाइपिंग करने जाएंगे तब हम इंदिरा ही टाइप करेंगे, क्योंकि ऑब्वियस दिमाग में सेटअप ही ऐसा होता है कि इंदिरा ही गांधी लिखा है तो इंदिरा गांधी होगा। बट वहाँ पे इंडिया गांधी लिखा हुआ था। तो देखो, आपको कंफ्यूज करने के लिए कितना झोल करते हैं ये। तो इस चीज़ को अवॉइड कैसे करें आप? हमेशा जब भी आपको 4 या 5 मिनट मिलते हैं तो पेपर पूरे ध्यान से पढ़ो, क्योंकि बहुत ज़्यादा आपको स्पेलिंग मिस्टेक मिलेगी। तो आप ध्यान से पेपर देख के टाइप करो। अगर आप अकॉर्डिंग टू इंग्लिश ग्रामर चले तो आप बहुत सारी मिस्टेक्स करने वाले हो। कैपिटल लेटर, बोर्ड क्या करता है कि आपको जहां उसका मन करे वहां कैपिटल लेटर डाल देता है। ऐसा इसलिए करता है ताकि आप ज़्यादा से ज़्यादा कंफ्यूज हो, आप ज़्यादा से ज़्यादा गलतियां करें। फॉर एग्जांपल, ये एक लाइन है, ही इज़ माई गुड फ्रेंड। अब देखो, हमारे माइंड सेटअप ऐसा होगा कि इज़ यहाँ पे स्मॉल, इज़ का आई स्मॉल ही होगा, क्योंकि हमने जो इंग्लिश पढ़ी है उसमें ऐसा ही होता है कि जब हम ऐसे कोई लाइन लिखते हैं तो एक स्टार्टिंग का लेटर कैपिटल होता है, बाकी सारे स्मॉल ही होंगे एक्सेप्ट नेम या प्लेस को छोड़ के। अब देखो, यहाँ पे वो आई को कैपिटल कर देंगे, फ्रेंड के एफ को कैपिटल कर देंगे। तो मतलब जो उनका मन करता है क्वेश्चन पेपर में वो करते हैं। तो कभी भी आप ऐसे मत अपने मन से टाइप करना या अकॉर्डिंग टू इंग्लिश ग्रामर टाइप करना, क्योंकि वो कोई भी कभी भी कोई सा भी लेटर उठा के कैपिटल कर देंगे और आपकी ज़्यादा से ज़्यादा मिस्टेक करवाएंगे ताकि वो ज़्यादा से ज़्यादा कैंडिडेट को टाइपिंग टेस्ट से बाहर कर सकें। तो इन नटशल आपको यही देखना है कि बिल्कुल केयरफुल होके पेपर पढ़ना है, क्योंकि वो जब उनका मन करेगा वहाँ पे वो लेटर को कैपिटल कर देंगे। डबल स्पेस, गाइज, ये 14 जुलाई के पेपर में ऐसा हुआ था। पहला दिन था, पहला पेपर था, तो उसमें क्या हुआ था कि 2 लाइनें ऐसी आई थी कि उसमें ऐसा लग रहा है कि दो वर्ड के बीच में डबल स्पेस था, बट एक्चुअली ऐसा कुछ नहीं था। वो होता है क्या है कि जब हम प्रिंट करने से पहले डॉक्यूमेंट को जस्टिफाइड करते हैं एमएस वर्ड में, तो अकॉर्डिंग टू द बॉर्डर लेंथ हमारा जो वर्ड है वो ऑटोमेटिक एडजस्ट हो जाता है। तो कुछ कुछ वर्ड ऐसे होते हैं जिसमें ऐसा लगता है कि डबल स्पेस है, बट एक्चुअल में वो डबल स्पेस नहीं होता, वो सिंगल स्पेस होता है। टाइपिंग के दौरान उसे आप सिंगल ही काउंट करोगे, उसे आप डबल स्पेस मत देना। जहाँ भी आपको डबल स्पेस शो होता है आप उसे डबल स्पेस भूल के भी मत करना। तो डबल स्पेस को अवॉइड करें जहाँ तक हो सके। अब क्या है, रिपीटेड स्पेलिंग। यहाँ क्या होता है कि 2-3 लाइनें आपको ऐसी होंगी जिनमें कॉमन कॉमन वर्ड आपको देखने को मिलेंगे, क्योंकि जब आप टाइप करते हो तो आपने स्क्रीन भी देखनी है, आपने कंप्यूटर, आपने कीबोर्ड भी देखना है, आपने अपना क्लिपबोर्ड भी देखना है जहाँ पे आपने पेपर लगाया होता है। तो ऐसा क्या होता है कि मान लो आप दूसरी लाइन में चले हो, वहाँ पे कोई वर्ड लिखा है, वही वर्ड तीसरी लाइन में रिपीट हो रहा है। जैसे मतलब आप क्लिपबोर्ड पे पढ़ने के लिए गए तो आप दूसरी लाइन से सीधा तीसरी लाइन में जंप हो गए, एक लाइन स्किप हो गई, ऑटोमेटिक ही आप टाइपिंग से बाहर हो जाएंगे। तो रिपीटेड स्पेलिंग आपको बहुत सारे मिलेंगे, रिपीटेड वर्ड्स आपको बहुत सारे मिलेंगे, तो आपने इनसे बचना है। और कैसे आपने अवॉइड करना है कि आप लाइन स्किप ना करो इन सिमिलर वर्ड्स के चक्कर में। मार्किंग कर देने नंबर बोथ साइड, जैसे यहाँ पे 1 लिखा, यहाँ पे भी 1 लिखा, यहाँ पे 2 लिखा, यहाँ पे भी 2 लिखा। और हाइलाइटर का भी यूज़ कर सकते हो, जैसे इस लाइन को एज इट इज़ रहने दिया, सेकंड लाइन को आपने हाईलाइट कर दिया, थर्ड लाइन को एज इट इज़ रहने दिया, फोर्थ लाइन को आपने हाईलाइट कर दिया। सो देर आर सो मैनी वेज टू अवॉइड दिस मिस्टेक। एंड अब बिग स्पेलिंग, अब क्या है, अब जैसे जैसे डेली टाइपिंग होती जा रही है
तो डेली डेली उनका लेवल बढ़ता जा रहा है, बड़ी बड़ी स्पेलिंग वो डालते जा रहे हैं। बिग स्पेलिंग को डालने का यही एम रहता है कि आपकी स्पीड को तोड़ा जाए, आपको ज़्यादा से ज़्यादा गलतियां करवाई जाए, क्योंकि वो एक बड़ी स्पेलिंग में अगर आपने एक करेक्टर रॉन्ग कर दिया तो आपकी पूरी की पूरी स्पेलिंग के करेक्टर जितने भी होंगे वो रॉन्ग माने जाएंगे, पूरी की पूरी स्पेलिंग के स्ट्रोक रॉन्ग माने जाएंगे। तो जब भी कोई बिग स्पेलिंग आती है तो सबसे पहले जब पढ़ने के लिए टाइम मिले, पेपर को जब पढ़ने के लिए टाइम मिलता है तो उसे हाईलाइट करें और ऑलवेज ब्रेक, मतलब जब भी आप उसको टाइप करने वाले होते हैं तो उसको माइंड में ब्रेक करो। जैसे अकोमोडेशन होता है तो आप इसको ऐसे टाइप करते वक्त ऐसे दिमाग में अकोमोडेशन, तो स्पेलिंग मिस्टेक कम हो, क्योंकि देख लो ये बहुत लंबी स्पेलिंग है, इसमें बहुत सारे स्ट्रोक हैं। अगर 75 स्ट्रोक से ऊपर आपकी एक आध ऐसी ऐसी स्पेलिंग गलत हो जाती है तो डबल पेनल्टी पड़ेगी। तो सोच लो आप, आपको कितना मतलब लॉस होगा, आपकी स्पीड कितनी गिरेगी। तो बिग स्पेलिंग को ध्यान से टाइप करना है, रुक के, और एकदम हाईलाइट कर लो जहाँ जहाँ बिग स्पेलिंग आती है। एंड अब क्या हो रहा है, अब स्पेशल करेक्टर ऐड हो रहे हैं, तो इनका भी सेम ही मोटो रहता है डालने का कि आपको आपकी स्पीड को तोड़ा जाए, ज़्यादा से ज़्यादा आपसे गलतियाँ करवाई जाए। तो इसीलिए स्पेशल करेक्टर इंट्रोड्यूस हो रहे हैं टाइपिंग क्वेश्चन पेपर में। तो जब भी आपको आप इस वर्ड कैसे करेंगे, जब भी आपको टाइम मिलता है तो इनको मार्क कर लो, और जब आप इनको टाइपिंग करने जा रहे, जब आप इनको टाइप करोगे तो एकदम रुक के और एकदम ध्यान से इन्हें टाइप करो, ताकि आप कम से कम मिस्टेक करें। तो गाइज़ ये थे कुछ आपके लिए बनाए हुए मैंने पॉइंट्स थे, तो इनको ध्यान से देखें और प्लीज़ डू लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब माई चैनल। थैंक यू वेरी मच फॉर वॉचिंग।